दोस्तों, क्या आपको पता है कि लायन की दहाड़ कितनी तेज होती है? अगर हम लायन की दहाड़ को रियल लाइफ में कंपेयर करें तो आप शायद हैरान हो जाओगे। अगर कोई लायन आपके सामने हो और वो आपका शिकार करने से पहले दहाड़ दे तो आपकी पैंट गीली हो सकती है और आपके कान के पर्दे भी फटने के चांसेस हो सकते हैं, क्योंकि इनकी दहाड़ 8 किलोमीटर की दूरी से सुना जा सकता है। और इनकी दहाड़ आसमान से गिरने वाली बिजली की तरह तेज और खूंखार होती है। और इनकी दहाड़ का दबदबा आपको जंगल के जानवरों में देखने को मिलता है। क्या आपने कभी किसी शेर की दहाड़ रियल लाइफ में सुनी है? तो कमेंट में जरूर बताना।